रामायण काल की एक ऐसी रहस्यमयी गुफा जिसके बारे में ये कहा जाता है कि रावण के मरने के बाद वहाँ के लोगों ने रावण का सारा सोना चांदी इस गुफा के अंदर छिपाकर इसको हमेशा के लिए बंद कर दिया था और उसके बाद आज तक जो भी इस गुफा के अंदर रावण का छिपाया हुआ खजाना लेने के लिए गया वो आज तक वापस नहीं लौटा। लेकिन जब ये सारी बातें एक पागल आदमी को पता चली तो उसको इन बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं हुआ और वो बंदा बिना कुछ सोचे समझे अपना कैमरा लेकर इस बड़ी सी गुफा के अंदर चला जाता है। लेकिन आखिर में इस बंदे के साथ जो हुआ उसे देखकर आपकी आंखें भी फटी की फटी रह जाएगी। लेकिन उससे पहले अगर आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त है तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूले। तो गुफा के अंदर एक खतरनाक शेर मिलता है।